अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त ठीक होंगे आज आपके लिए एक मैं बहुत ही बेहतरीन किस्म की वीडियो ले आया हूँ हर घर में आजकल एयर कूलर होता है कोई बारह वोल्ट का होता है कोई टू ट्वेंटी वोल्टेज का होता है तो दोनों का मसला सेम ही है कि इसकी जो पानी वाली टैंकी है वो ख़त्म हो जाती है जितनी ज़्यादा गर्मी होगी उतना ज़्यादा जल्दी जी इसका पानी ख़त्म हो जाता है तो ये कभी कभी तो पानी इसमें डालना भरना थोड़ा सा झंझट वाला ही काम लगता है तो आज इस चीज़ का आपको सल्यूशन में आपको ले के आऊँ आपके पास तो इन शाला आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये एक कॉपर वाल इसे बोलते हैं ये सिर्फ़ दो सौ बीस रुपये का मिला है मुझे इस मेरे इलाके से तो मुख्तलि इलाकों में मुख्तलिफ़ प्राइस हो सकती है दस बीस तीस रुपए का फर्क हो सकता है तो इसे लगाना भी बहुत आसान है तो इन आप इसको एक बार लगाएंगे तो आप ओ, ओ, मुझे दुआएँ देंगे जिस जिन भाई को तो पता है वो तो ठीक है जिन भाइयों को नहीं पता वो तो मुझे ज़रूर दुआएँ देंगे कि ये भाई ने बहुत अच्छा मशवरा दिया हमें ये सिर्फ दो सौ का आया का है इसका इसको, इसको इंस्टॉलेशन भी बहुत आसान है इसको ये पहले एक सुराख करके मैंने रखा हुआ एक इंच का आपने सुराख किसी भी साइड एयर कोलर की किसी भी साइड पे आपने एक इंच का सुराख कर लेना है ठीक है तो उसमें ये इस तरह से अंदर वाली तरफ से आपने लगा देना और बाहर वाली साइड के ऊपर इसका नट लगा देना जो इसके साथ ही आता है अंदर वाली साइड में एक रबर होती है वो रबर आपने आजमी लगानी है तो इस तरह से इसको लगा देना ये बहुत ही आसान तरीका है कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है कोई भी बंदा आसानी के साथ ये लगा सकता है ये देख लें इसके ऊपर मैंने ये नट लगा देना है। नट लगा के तो इसको अच्छी तरह अच्छी तरह से टाइट कर लूँगा मैं तो समझ तो आपको आ गई हो कि, कि ये क्या चीज़ है इसके अंदर ये अपना पीछे जो बॉल लगा हुआ है प्लास्टिक का ये जब पानी भरेगा तो ये साथ साथ पानी के ऊपर तैरता रहेगा और इसके साथ एक राड जो लगा है वो ऊपर ऊपर आ, आ जाएगा तो एक चीज़ आपने बहुत अच्छे से समझनी है कि इसमें जो इसकी चूड़ी है इसके ऊपर आपने जब नोज़ल लगाने से पहले इसको अच्छी तरह से धागा कर पेट देना है तो ये वाली नोज़ल है ये पचास रुपए की नोज़ल आई है ये। और ये बीस रुपए का इसका क्लम्प आया और जो पाइप जो है वो ये पहले मेरे पास घर में पड़ा था इसे वाटर लेवल भी बोलते हैं जिसे वाटर लेवल किया जाता है वो भी लगा सकते हैं या आप गैस वाला पाइप हो वो भी लगा सकते हैं कोई मसला नहीं है कोई भी पाइप लगा सकते हैं आप बड़ा पाइप मोटे वाला लगाना चाहें वो भी लग जाएगा एक इंच जो मोटा है तो कोई मसला नहीं है तो जी तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि नोजल भी लगा दी मैंने कॉपर वाल वाल भी लगा दिया और इसमें पानी भरना शुरू हो गया ये आप देखें मैं हाथ हाथ की मदद से उसको मैं ऊपर की ऊपर उठा रहा हूँ तो ये इसका पानी नीचे से आना बंद हो जाता है तो जब भी मैं इसे नीचे करता हूँ तो फिर दोबारा पानी भरना शुरू हो जाता है और इसमें एक एडजस्ट भी लगी है जो रेड सी आपको नज़र आ रही है ये वाली अगर आपको इसको आ, आप इसको आ, इसकी चूड़ी थोड़ी सी लूज़ करेंगे तो ये ज़्यादा पानी ऊपर आ जाएगा जितना वाटर लेवल आप सेट करना चाहते हैं इसकी वजह से हो जा हो जाता है तो ये बहुत ही आसान तरीके के साथ लग जाता है दस या पंद्रह मिनट लगेंगे मेरा ख्याल है ज़्यादा से ज़्यादा तो ये आपके सामने है जी इसमें आप देखेंगे पानी भरना शुरू हो गया ये इसका बॉल है ये बॉल जब पानी ऊपर आएगा तो ये ऊपर आ जाएगा तो इसको जो लॉक कर देगा पानी इसके अंदर भी एक रबड़ लगी होती है तो इसको वो इसका सुराख बंद हो जाता है ये देखें ये बहुत ही मज़ेदार चीज़ है तो ये देखें इसमें अब तकरीबन दो इंच के करीब जो पानी भर चुका है वाटर इसका जो वाटर पंप है वो इसमें पूरी तरह से अच्छी तरह से डूब गया पानी में अब थोड़ी देर बाद फिर मैंने चेक किया तो इसमें तकरीबन ढाई इंच के लगभग पानी हो गया था तो ये देखें जी तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं छत पे आ गया हूँ ये मेरी टेंकी है और ये वाला पाइप है जो नीचे एयर कूलर में जा रहा है ये पानी का इनपुट और आउटपुट होता है ये ओवरफ्लोर का है दूसरी साइड के टैंकी की दूसरी साइड पे ये एक होल होता है एक्स्ट्रा ये बंद होता है आमतौर पर ये इस पर यह लगा होता है ये मैंने खोल दिया जी खोल के इसके अंदर से मैंने ये पाइप गुजार दिया ठीक है जी अब मैं इसको खोल के दिखाता हूँ कि इसके अंदर मैंने किया क्या है जी तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मैंने सारा काम पहले से करके रखा है ये एक मैंने रुकावट के लिए एक कोई भी काबला लेके उसको टेप कर दिया ये वापस मैं बाहर से खींचूंगा अभी तो उसे बाहर नहीं जाएगा और दूसरी बात ये कि इसको मैंने पानी के अंदर डाल दिया ऐसे मैंने एक गोल सा रिंग बना के इस पाइप में मैंने सुराख किए हैं छोटे छोटे से ठीक है जी सुराख ना भी करें तो फिर भी वैसे भी आप इसमें डाल दें तभी पानी आ जाएगा ये सिंपली इसके अंदर आपने इसे फेंक देना इसके अंदर डाल देना ये ऑटोमेटिक खुद ही जो इसके पानी के नीचे चला जाएगा ये आप देख सकते हैं कि पानी आस्ता-आस्ता जितना एयर कूलर को चाहिए उतना पानी वो ले रहा है ये देखिए ये पानी नीचे जा रहा है ये देखिए जितनी उसको जरूरत होगी वो ऑटोमेटिकली वो लेता रहेगा क्योंकि मैंने अभी इसे बाहर निकाला था तो इस वजह से कुछ इसमें एयर आ गई ये देखें जी ये आपके सामने कोई मोटर नहीं लगी कोई वाटर पंप नहीं लगा कोई चीज़ नहीं लगी ये देखें अब एयर ख़त्म हो गई है तो ये नीचे को जा रहा है सारा ये पानी अब जो है टैंकी फुल हो गई होगी नीचे वाली तो इस वजह से ये पानी अब यहाँ पे रुक गया है अब थोड़ी देर बाद जब फिर पानी कम होगा तो ये ऑटोमेटिकली दोबारा फिर पानी लेना शुरू कर देगा अब आपको बार बार पानी भरने की टेंशन ख़त्म हो जाएगी इतनी देर भी आपने इसका एयर कूलर को यूज़ करना है ये टू ट्वेंटी वाला हो या ट्वेल्व वोल्ट वाला हो कोई मसला नहीं है ये किसी भी किस्म का किसी भी कंपनी का एयर कूलर हो सबको लग जाता है कई कंपनी के जो अच्छी कंपनी के होते हैं वो खुद ही उसमें ऑलरेडी लगा ही लगा ही होता है कॉपर वाल ये एयर कूलर मैंने खुद बनाया था जो मार्केट में से मिलते हैं वो भी बड़ी आसानी के साथ उसमें भी लग जाता है कोई ऐसी बड़े मसले वाली बात नहीं है ये सिर्फ बहुत ही सस्ता काम है ये दो मेरा टोटल दो सौ नब्बे रुपये का जी टोटल जो खर्चा इसके ऊपर हुआ तो मेरा ये पानी इसने ऑटोमेटिक बनना शुरू कर दिया ऑटोमेटिक ही कट ऑफ करना शुरू कर दिया जितना पानी कम होगा अगर एक दो कतरे भी पानी के कम हो गए तो जो उतना ही पानी इसको वो भर देगा इसमें दोबारा पहले नंबर पे तो ये जो है ना जी इसको पानी को कम होने नहीं देगा जितना कम होगा फौरी इसने पूरा कर देना ये देखें अब अब आप देख हैं सुबह के दस बज गए अलहमदिल्ला ये हमारा एयर कूलर में पानी वैसे का वैसे ही खड़ा है जैसे हमने एयर कूलर चलाया ही ना हो इसकी खर्च खोल के मैं आपको दिखाता हूँ बाकायदा तौर पे ये देखें अलहमदिल्ला सारी खसें इसकी गीली हैं फुल गीली हैं ये देखें जी ये पाइप मैंने ऊपर टेंकी में से जो है ना जी इसमें टेंकी में डाल दिया था ये देखें जी अलहमदिल्ला हमारा इसमें पानी जितना मैंने सेट किया था अब भी उतना ही पानी है ये देखें जी ये देखें अब आपको पानी थोड़ा सा ऑरेंज फील हो रहा होगा वो इस वे, इसकी वजह ये है कि जब पहली मरतबा जब वो इसको आ, पानी खशक में खश में साफ हो जाती है उसका जो रंग छोड़ती है